हेलो दोस्तों, मैं आज आप लोगों को लैपटॉप में रैम किस तरह लगाया जाता है, मतलब किस तरह इंस्टॉल किया जाता है, वो आपको आज बताऊंगा किस तरह इंस्टॉल किया जाता है। बहुत सारे लैपटॉप में ऊपर से कवर खुलता है, ऊपर से खोल कर लगा लिया जाता है, लेकिन ये आपका इंटरनल रैम लगेगा। इसके लिए आपको सबसे पहले लैपटॉप का बैटरी खोल कर हटा लें। फिर यहाँ ये सारा स्क्रू खोल लें। देखिए यहाँ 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 सारे स्क्रू रहेंगे आपके। स्क्रू खोल लेते हैं। मैंने सारे स्क्रू खोल लिया, लेकिन ये जो है इसमें भी स्क्रू रहती है। ये देखिए यहाँ पे खोल लिया, इसके अंदर भी खोल लिया, यहाँ पर इसके अंदर भी स्क्रू खोल लिया। यहाँ स्क्रू है। स्क्रू खोल लिया। यहाँ पे ये राइटर है, राइटर आपको निकाल लेंगे, बाहर निकाल लें। तो आप फिर उठा कर यहाँ पर लगा कर आप धीरे धीरे तो आप इस तरह इसे गिरा लेते हैं। फिर यहाँ पर निकाल दिया आपका रैम। देखिए आपका रैम यहाँ पे लगता है। आपको जैसे आपका एक रैम लगा हुआ है तो आप एक रैम को फिर इंस्टॉल करना आपको यहाँ पर लगा कर आप रैम लगा कर इसे रैम में लगा सकते हैं, मतलब इंस्टॉल कर सकते हैं। ये आपका रैम लग गया है। आपका किस तरह रैम लगाया जाता है, कहाँ पे लगता है, वो मैं आपको बता दिया हूँ। यहाँ पे रैम आपका लगता है। इस तरह रैम लगा कर आप कवर को फिर से बंद कर दें। जहाँ से स्क्रू खोला था मैंने स्क्रू खोल कर स्क्रू जहाँ से भी खोला था स्क्रू को फिर से कस लें। आपका इसी तरह आपका रैम लग जाएगा। इसी तरह की और जानकारी के लिए हमारे चैनल पर बने रहें।